हेलो माय फ्रेंड, नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आप सबको। तो आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूँ कि सर्दियों में जुकाम खांसी अक्सर हो जाया करता है, तो बहुत परेशान होते हैं। तो उससे हमें क्या करना है कि घर की ही चीज़ों से कुछ ऐसा बनाएं जिससे हमें जुकाम में राहत मिले। दवाइयाँ तो हम लेते ही रहते हैं, तो घर का भी कुछ ऐसा बनाएं। तो चलिए अपन क्या बनाते हैं वे मैं आपको बताती हूँ। पहले अपन खांसी के लिए काढ़ा तैयार करते हैं। तो काढ़ा तैयार करने के लिए हमें क्या क्या लेना है वे आपको बताती हूँ। 1 गिलास पानी में 3-4 लौंग लेने हैं और 1 टुकड़ा दालचीनी का लेना है, 5-6 काली मिर्ची लेनी है और थोड़ी सी अदरक टुकड़ा कुचल के उसमें डालना है और 8-10 पत्ते तुलसी के लेने हैं। तो 1 गिलास पानी में हमको इसको बॉईल करना है। धीमी धीमी आंच पे इसको बॉईल करें ताकि इसका असर उसके अंदर आता जाए। और यदि आपको गुड़ के साथ बनाना है तो आप उसमें आधे गिलास पानी के हिसाब से गुड़ डालें ताकि वह सूखने के बाद उसकी मिठास आधे गिलास की ही रहे। यदि आपको शहद बनाना है तो पूरा तैयार हो जाने के बाद, छानने के बाद फिर उसमें हमको शहद डालना है। चलिए, ये हमारा खांसी का काढ़ा तैयार हो गया। ये आपको खांसी में काफ़ी राहत देगा। जब जब आपको खांसी उठे तब आप इसको थोड़ा सा पी सकते हैं। चलिए, अब हमको करना है ये जुकाम के लिए पतला सीरा बनाना है। वो पतला सीरा हमको कैसे बनाना है, क्या क्या लेना है, वो मैं आपको बताती हूँ। पतले सीरे के लिए आधी चम्मच खाने वाली घी लेना है, आधा ही चम्मच बेसन लेना है और बादाम लेने हैं थोड़े से, 5-6 चीनी लेनी है। इसको धीमी धीमी आंच पे जो आधा चम्मच बेसन है उसको भूनना है। हल्का गुलाबी होने पर जो 1 कप दूध हमने पीना है वह उसमें हमने डाल देना है। जब बॉयल आने लग जाए तो उसमें बादाम कुचल के डाल दें, शक्कर डाल दें। तो ये हमारा पतला सीरा तैयार हो गया। ये जुकाम में जब पानी बहता है, सिर भारी होने लगता है, इसको अगर रात को पीकर सोएंगे तो बहुत राहत मिलती है। तो जब जब आपको जुकाम हो तब आप ये सीरा बनाकर पिएं। आप खुद भी पिएं, अपने घर वालों को पिलाएं। पीने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप इसको जब जब जुकाम आए लगे तब आप इसको पी सकते हैं। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसी तरह देखते रहिए, मैं आपको कुछ ना कुछ बताती रहूँगी। थैंक यू।